हर्बल हेयर एक्सपर्ट ऑयल साइंटिफिक व इफेक्टिव सॉल्यूशन। खबरां दी शुरुआत करांगे ते सब तो पहला गल करांगे लुट मामले दी। जी हां, मोहाली पुलिस ने गिरफ्तार बैंक लुटन दी योजना बना रहे पांच लुटेरे किते ने 7 ऑटोमेटिक पिस्तौल, एक AK-47 दी मैगजीन, 45 जिंदा कारतूस सेना दे कोलों बरामद किए गए ने। मुलजमान दे कोलों गड्डियां भी पुलिस ने बरामद कीतियां ने। गैंगस्टर लखवीर सिंह उर्फ लंडा दा करीबी है काबू। गैंगस्टर लवजीत सिंह भी दसीए तो पहला भी कई लुट खोहां फिरौती ते कतल दीआं वारदातां दे विच गैंगस्टर जो ने ਉਹ ਸ਼ਾਮਿਲ ਨੇ ਤੇ ਹੁਣ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਕਾਰਵਾਈ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਵੱਡੀ ਕਾਮਯਾਬੀ ਵੀ ਇਸ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਮੋਹਾਲੀ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤੇ ਬੈਂਕ ਲੁੱਟਣ ਦੀ ਯੋਜਨਾ ਬਣਾ ਰਹੇ ਪੰਜ ਲੁਟੇਰੇ ਤੇ ਮੋਹਾਲੀ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਬੈਂਕ ਲੁੱਟਣ ਦੀ ਯੋਜਨਾ ਬਣਾ ਰਹੇ ਪੰਜ ਲੁਟੇਰਿਆਂ ਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਬੈਂਕ ਨੂੰ ਲੁੱਟਣ ਦੀ ਪੂਰੀ ਯੋਜਨਾ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਬਣਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀ। ਬੈਂਕ ਨੂੰ ਲੁੱਟਣ ਦੀ ਫਰਾਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਨ ਇਹ ਲੁਟੇਰੇ। 7 ऑटोमैटिक पिस्तौल, AK-47 दी मैगजीन, 45 जिंदा कारतूस इन्हां दे कोलों बरामद होए ने। तस्वीरां देख पा रहे हो। मुलजमां दे कोलों दो गड्डियां भी पुलिस ने बरामद कीतियां। गैंगस्टर लखवीर सिंह उर्फ लंडा दा करीबी जो है वह भी दस्या जा रहा है काबू। गैंगस्टर लवजीत सिंह हालांकि पहला भी कई लुट्टां खोहां फिरौती ते कतल दीआं वारदातां नूं इह अंजाम दे चुके ने। उन्हां दे विच इन्हां दी शमूलियत पाई गई है ते हुण मोहाली पुलिस दे वल्लों इक वड्डी कामयाबी हासिल कीती गई है। जिहड़ा लंडा ग्रैंड गैंग जिहड़ा हैगा उहदे कुछ बंदे जिहड़े हैगे पंज बंदे आपां अरैसट कीते ने। इहनां दे कोलों काफ़ी भारी मात्रा दे विच वैपन अते गोलियां जिहड़ियां रिकवर होईआं ने। हुण तक सानूं इहनां दे कोलों 7 पिस्टल, 32 बोर ते 30 बोर दे रिकवर होए ने। इस तों इलावा AK-47 दी मैगजीन अते गोलियां सानूं इहनां तों मिलीआं ने। 2 वहीकल मिले ने इहनां दे कोलों ते इहनां सारिआं दा वेरीफाई करन दे उप्पर सानूं पता लग्गिआ वी इह इहनां चों जिहड़े 3 बंदे हैगे ने उह तरन तारन दे ने, 2 बंदे जिहड़े हैगे ने उह समराला एरिया दे ने। इस तों इलावा इहनां दे कोलों 2 वहीकल्स जिहड़े रिकवर होए ने उहनां दी वेरीफिकेशन आपां अज्ज कर रहे हैं। इहनां दा सारिआं दा पुराना क्रिमिनल हिस्ट्री भी है। इहनां दी उमर लगभग 22 तों लैके 25 साल दी उमर है ते इहनां दी पुरानी क्रिमिनल हिस्ट्री हैगी है ते इह काफ़ी देर तों फिरौती अते मारकुट इदां दे केसिस दे विच इनवॉल्व रहे हन। दी हुण तक दी तफतीश विच आया भी इह कोई वड्डी वारदात नूं इह अपना अंजाम देण दे लई इकट्ठे होए सन तां ही इहनां नूं स्पैसिफिक इनफॉर्मेशन उप्पर इहनूं अरैसट कीता गया। ਸੋ ਬਿਲਕੁਲ ਮੋਹਾਲੀ ਪੁਲਿਸ ਵੱਲੋਂ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤੇ ਬੈਂਕ ਲੁੱਟਣ ਦੀ ਯੋਜਨਾ ਬਣਾ ਰਹੇ ਪੰਜ ਲੁਟੇਰੇ। ਹੋਰ ਕੀ ਕੋਈ ਜਾਣਕਾਰੀ ਉਹ ਲਵਾਂਗੇ। ਦਲਜੀਤ ਸਿੰਘ ਮੇਰੇ ਸਹਿਯੋਗੀ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਦਲਜੀਤ, ਤਮਾਮ ਜਾਣਕਾਰੀ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਚਾਹਾਂਗੇ। ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਘਟਨਾ ਨੂੰ ਫਿਰਾਕ ਦੇਣ ਦੀ ਅੰਜਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰਾਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਲੁਟੇਰੇ ਜੋ ਸਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਹੁਣ ਕਾਬੂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਔਰ ਨਾਲ ਹੀ ਗੈਂਗਸਟਰ ਲਖਵੀਰ ਉਰਫ ਲੰਡਾ ਦੇ ਕਰੀਬੀ ਵੀ ਦੱਸੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਬਿਲਕੁਲ, ਦੇਖੋ ਮਨਪ੍ਰੀਤ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਗੈਂਗਸਟਰ ਲਵਜੀਤ ਲੰਡਾ ਹੈ ਉਹਦਾ ਸਾਥੀ ਹੈਗਾ। ਉਹਨੂੰ ਸਾਥੀ ਦੇ ਨਾਲ 4 ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਹੋਰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲੋਂ ਕਾਫ਼ੀ ਅਸਲਾ ਜਿਹੜਾ ਗਾ ਬਰਾਮਦ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜਿਹਦੇ 'ਚ AK-47 ਨੇ ਅਤੇ ਉਹ 7 ਪਿਸਟਲਾਂ ਨੇ ਆਟੋਮੈਟਿਕ ਅਤੇ 45 ਦੇ ਕਰੀਬ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਜਿੰਦਾ ਕਾਰਤੂਸ ਨੇ। ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਪਕੜੇ ਗਏ ਆਰੋਪੀ ਨੇ ਇਹ ਬੈਂਕ ਲੁੱਟਣ ਦੀ ਇੱਕ ਯੋਜਨਾ ਬਣਾ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਜਿਸ 'ਤੇ ਰੈਕੀ ਕਰਨ ਇਹ ਆਏ ਸੀ ਅਤੇ ਮੋਹਾਲੀ ਪੁਲਿਸ ਵੱਲੋਂ ਇਹਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਗਾ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਗਾ ਅਤੇ ਪਕੜੇ ਗਏ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਆਰੋਪੀਆਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਮਾਮਲੇ ਦਰਜ ਨੇ, ਲੁੱਟਾਂ ਦੇ, ਖੋਹਾਂ ਦੇ, ਫਰੋਤੀਆਂ ਦੇ, ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਦਰਜ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਕੱਲ੍ਹ ਜਿਹੜਾ ਗਾ ਅਦਾਲਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ ਤਾਂ ਹੋਰ ਕੀ ਖੁਲਾਸੇ ਹੋਣਗੇ ਇਹ ਰਿਮਾਂਡ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੀ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਮੋਹਾਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਲਾਸਟ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ, ਨਿਸ਼ਾਨ ਸਿੰਘ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਪੁਲਿਸ ਰਿਮਾਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗਾ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਇਹਦੇ ਲਿੰਕ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਜੋੜੇ ਜਾਂਦੇ, ਉਹ ਵੀ ਪੁਲਿਸ ਇਹਦੇ ਪੂਰੇ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਚ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਜੀ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਦਲਜੀਤ, ਤਮਾਮ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲਈ। ਸੋ ਬਿਲਕੁਲ ਗੈਂਗਸਟਰ ਲਖਵੀਰ ਸਿੰਘ ਉਰਫ ਲੰਡਾ ਦਾ ਕਰੀਬੀ ਹੈ ਕਾਬੂ ਗੈਂਗਸਟਰ ਲਵਜੀਤ ਸਿੰਘ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਹੋਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਵੀ ਪੁਲਿਸ ਵੱਲੋਂ ਜੁਟਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਰਿਮਾਂਡ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਲਿਆ ਜਾਏਗਾ, ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਅਦਾਲਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਪੰਜੇ ਲੁਟੇਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ। ਮੋਹਾਲੀ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤੇ ਇਹ ਬੈਂਕ ਲੁੱਟਣ ਦੀ ਯੋਜਨਾ ਬਣਾ ਰਹੇ ਪੰਜ ਲੁਟੇਰੇ। ਇੱਥੇ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਵੱਡੀ ਵਾਰਦਾਤ ਨੂੰ ਅੰਜਾਮ ਦੇਣ ਦੀ ਫਿਰਾਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਨ। ਹੁਣ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਡੇਰੇ ਤੋਂ ਵਸੂਲੀ ਦੀ। ਜੀ ਹਾਂ, 2017 ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਮ ਰਹੀਮ ਦੀ ਪੇਸ਼ੀ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਹੋਈ ਹਿੰਸਾ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਹੈ। ਵਿੱਤੀ ਨੁਕਸਾਨ ਦੀ ਡੇਰੇ ਤੋਂ ਭਰਪਾਈ ਦੀ ਮੰਗ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਹਾਈਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਣਵਾਈ ਹੋਈ। ਹਾਈਕੋਰਟ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਪੰਜਾਬ ਹਰਿਆਣਾ ਤੋਂ ਆਪੋ ਆਪਣੇ ਨੁਕਸਾਨ ਦੀ ਇੱਕ ਲਿਸਟ ਮੰਗੀ ਗਈ ਹੈ। ਲਿਸਟ ਦੇ ਆਧਾਰ ਤੇ ਟ੍ਰਿਬਿਊਨਲ ਦਾ ਗਠਨ ਵੀ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਹਿੰਸਾ ਦੌਰਾਨ ਦੋਵੇਂ ਸੂਬਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰੀਬ 200 ਕਰੋੜ ਦੇ ਨੁਕਸਾਨ ਦਾ ਅਨੁਮਾਨ ਵੀ ਲਗਾਇਆ ਗਿਆ ਹੈ ਤੇ ਡੇਰਾ ਸਿਰਸਾ ਦੀ 1500 ਕਰੋੜ ਦੀ ਜਾਇਦਾਦ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਕੋਲ ਅਟੈਚ ਹੈ। ਡੇਰਾ ਸਿਰਸਾ ਦੇ ਵਕੀਲ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਡੇਰੇ ਤੋਂ ਭਰਪਾਈ ਦੀ ਮੰਗ ਦਾ ਹਾਲਾਂਕਿ ਵਿਰੋਧ ਵੀ ਜਤਾਇਆ ਗਿਆ ਤੇ 25 ਅਗਸਤ 2017 ਨੂੰ ਪੰਚਕੂਲਾ CBI ਅਦਾਲਤ ਨੇ ਰਾਮ ਰਹੀਮ ਨੂੰ 20 ਸਾਲ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਸੁਣਾਈ ਸੀ।
डेरा मुखी की सुनवाई के दौरान डेरा समर्थकों के वलों जबरदस्त हिंसा जो है वह की गई सी। उस वक्त माहौल खासा तनावपूर्ण भी बनता हुआ नजर आया। हिंसा के दौरान 40 तो वध लोगों की भी मौत हुई। हुण 1 जून नूं इस पूरे मामले की अगली सुनवाई जो है वह होगी। तो उस वक्त जो हिंसा हुई उसकी तस्वीर भी तुम देख पा रहे हो, कई गड्डिया तक साड़ दी गई। हुण हाईकोर्ट के वलों पंजाब और हरियाणा तो आपो अपने नुकसान की जो है वो लिस्ट मंगी गई है। तो लिस्ट के आधार पर ही ट्रिब्यूनल का गठन किया जा सकता है। हिंसा के दौरान दोवें सूबों के करीब 200 करोड़ के नुकसान का जिते कि अनुमान लगाया गया। तो डेरा सिरसा की 1500 करोड़ की जायदाद सरकार के कोल ही अटैच है। दूजे पासे डेरा सिरसा के वकील के कोलों वलों डेरे तो भरपाई की मंग का विरोध भी जताया गया। नेहा शर्मा मेरे सहयोगी ज्यादा जानकारी नाल ने। नेहा, किस तरह देखा जाए कि हुण डेरे तो वसूली की मंग से जो सुनवाई हुई है? जी बिल्कुल, अज डिटेल दे विच मनप्रीत यह हेयरिंग हुई है। तकरीबन 2 बजे हेयरिंग शुरू हुई और 4:30-5 बजे तक यह हेयरिंग चलती रही है। और हुण फिलहाल जरा हुण सामने तथ्य निकल के आए ने हुए ने कि पंजाब ते हरियाणा हाई कोर्ट ने हुण पंजाब ते हरियाणा दोनों तो ही डैमेज की लिस्ट मंग ली है कि तुसीं दसो नुकसान किन्ना किन्ना होया सी, क्योंकि उस वेले नुकसान जरा सी बहुत ज्यादा होया सी पंचकूला हिंसा दे विच। सो जो अनुपम गुप्ता ने वो बार बार कह रहे ने कि मामला जरा है जरा पैसा पूरा है जो डैमेज का वो डेरे को लिया जाए, क्योंकि डेरे के कारण ही जरा है काफी ज्यादा नुकसान होया, चाहे पब्लिक प्रॉपर्टी हो चाहे आम जनता नुकसान होया हो। जबकि जो डेरे के वकील ने कह रहे हैं कि पहला भी एक्सेस किया गया कि 200 करोड़ का नुकसान जरा है पंजाब से हरियाणा का होया हो। हालांकि जरा 1500 करोड़ रुपए की जी प्रॉपर्टी है वो डेरे की ऑलरेडी अटैच हो चुकी है। सो मामला जरा है टोटल मिला के किन्ना होया सी उसका वेरवा जरा है दोनों पंजाब से हरियाणा ने। उस तो बाद मामला फिर हाईकोर्ट के विच आएगा। हाईकोर्ट उस तो बाद सर्टन करेगा कि मामले नू ट्रिब्यूनल को भेजना है या नहीं भेजना है, क्योंकि दोनों तिर अड अड गल कह रहे हैं। जिसे कारण हूँ एक टीचे तक पहुंचने कंक्लूजन तक पहुंचने कोर्ट ने हूँ फिलहाल वेरवा मंगवाया कि डैमेज टोटल किन्ना होया सी, उस तो बाद डिसाइड करेंगे कि यह ट्रिब्यूनल को भेजना है मामला नहीं भेजना है। लेकिन फिलहाल जरा है गलबात इतने आके रुकी हैगी है कि नुकसान जरा है दोनों पंजाब से हरियाणा का किन्ना होया, उसका वेरवा पूरा हाईकोर्ट के दिता जाए। उसके बाद हाईकोर्ट असर्टन करेगा कि अगे इस कितने लॉजिकल कंक्लूजन से लैके जाना है। डेरा मुखी की सुनवाई के दौरान ही डेरा समर्थकों के वालों जो जबरदस्त हिंसा की गई थी, हिंसा तो बाद 40 तो वध लोगों की मौत जो है वह भी हुई। तो हुण 1 जून नूं इस पूरे मामले की अगली सुनवाई होगी। उधर सिंगला के खिलाफ कार्रवाई दे सुखजिंदर रंधावा का एक बड़ा बयान सामने आया। रंधावा ने अपनी ही सरकार वेले दे मंत्रियों के खिलाफ जांच की हुण मंग चुकी है। जी हाँ, कांग्रेसी विधायक रंधावा ने सीएम भगवंत मान नूं अपील की है। उन्होंने कहा कि कैप्टन अमरिंदर सिंह ते साबका मंत्रियों की भी जांच करो, कई साबका मंत्रियों ते विधायकों के हाथ भ्रष्टाचार नाल लिद। ते कैप्टन ने अपनी सरकार दे विच कई भ्रष्ट मंत्री ते विधायक होने का दावा भी किया। सुखजिंदर रंधावा के वलों फेसबुक से पोस्ट जो है पाई गई, जिसके राही उन्होंने वालों पूरा जांच की मांग जो है वह चुकी गई है। इतने दस दिए कि कांग्रेसी विधायक रंधावा ने सीएम भगवंत मान नूं अपील भी की कि कैप्टन अमरिंदर सिंह ते साबका मंत्रियों की भी जांच करो, कई साबका मंत्रियों ते विधायकों के हाथ जो ने भ्रष्टाचार के नाल लिप्त ने। तो हुण उन्होंने वालों फेसबुक पोस्ट पा के लिखा गया है कि सीएम भगवंत मान जी कैप्टन अमरिंदर सिंह ते साबका मंत्रियों उत्ते भी सख्त जांच की जाए, कई साबका मंत्री अते विधायकों के हाथ भ्रष्टाचार नाल लिप्त हो रखे हैं, जिन्हां दी जांच करके सख्त कार्रवाई करन दी लोड़ है। तां कुल मिला के हुण सुखजिंदर सिंह रंधावा दे वलों एक फेसबुक पोस्ट दे राही सीएम मान नूं अपील की गई। सीधा कहा गया कि कैप्टन अमरिंदर सिंह अते साबका मंत्रियों ते भी सख्त जांच जो है वह की जाए, उस बाद कार्रवाई की जाए। अगे वधांगे, केंद्रीय राज मंत्री सोम प्रकाश ने विजय सिंगला नूं